हेलो दोस्तों, ये हमारे पास सीलिंग फैन है जो कि बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। तो ये हमारी वायरिंग दोस्तों ख़राब हो चुकी है। तो इस वायरिंग को हम बाहर निकालेंगे इस कूलर की मदद से। तो दोस्तों ये हमारे पास कूलर है, इस कूलर की मदद से दोस्तों हम बिल्कुल आसानी से वायरिंग को बाहर निकाल लेंगे। अगर आपके पास सीलिंग फैन है और उसमें आवाज़ आ रही है तो आप भी दोस्तों अपने से रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारी वायरिंग दोस्तों बाहर निकल गई है और ये हमारे पास नई वायरिंग है। तो वायरिंग का नंबर है दोस्तों 6201। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।